हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में मैं आपको मिलवाने वाला हूँ एक रेसलर से। इनका नाम है राशिद गुजर पहलवान और ये जी फास्टेस्ट रेसलर ऑफ पाकिस्तान का इनके पास टाइटल है। इसके साथ साथ ये जूनियर नेशनल के गोल्ड मेडलिस्ट है और इनके पास सीनियर के मल्टीपल मेडल्स हैं नेशनल के। पाकिस्तान वापडा को ये सर्व करते हैं और साथ हमारे पास ये एक इंटरनेशनल पाकिस्तान के एक रेसलर और पाकिस्तान की देसी और गद्दे की कुश्ती का एक जाना माना नाम है। हमारे पास जनाब ये अक्सर आते हैं अपने सेशन के लिए, वेलनेस के सेशन के लिए। हमारे पास प्रोएक्टिव हम इनकी कायरोप्रैक्टिक करते हैं और आज हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि हम किस तरह रेसलर को एडजस्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले हम गर्दन से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल ढीला। ठीक है, लंबा सांस बाहर, बस बस। अच्छा जी, ज़ुबान दांतों में ना आए, सर उठाएंगे नीचे नीचे, बस लास्ट। बिल्कुल ढीला, लंबा सांस बाहर। ठीक है, सीधा लेटेंगे, मेरी तरफ कर बढ़ेंगे, सांस बाहर। लंबा सांस बाहर, लास्ट। लंबा सांस बाहर, सीधे लेटेंगे, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल नरम, उल्टा लेंगे, लंबा सांस बाहर। ठीक है, लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर। ठीक है,
सर नीचे। जी जनाब। राशिद साहब, अभी हमने सेशन किया है, तो आपकी कैसी तबीयत है, क्या महसूस कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी बेहतर फील कर रहा हूँ। और जब इधर आता हूँ ट्रेनिंग से 1 वीक के बाद तो बड़ी ही थकावट हो जाती है, जिस्म जो है साथ देना छोड़ देता है। तो जब आपके पास आता हूँ 1 हफ़्ते बाद तो माशाल्लाह जिस्म ऐसे है जैसे बिल्कुल रिफ़्रेश हो जाता है, थकावट उतर जाती है, दर्दें जो होती है सब मूव हो जाती हैं और माशाल्लाह बिल्कुल फ़र्स्ट क्लास। अच्छा, इसमें आपकी एक्सरसाइज में और आपकी क्या नाम है स्पीड में कुश्ती की कोई फ़र्क वगैरह पड़ता है? जी जब मैं वीकली आता ना हूँ आपके पास तो फिर तो माशाल्लाह मेरी स्पीड भी बढ़ती है, स्टेमिना भी बहुत ज़्यादा तगड़ा हो जाता है और ट्रेनिंग भी बहुत सुपर किस्म तरीके अच्छे तरीके की होती है। तो आप स्पोर्ट्स पर्सन को क्या रिकमेंड करेंगे कि ये किस फ्रीक्वेंसी के साथ, यानी कि कितनी दफ़ा सेशन होना चाहिए? जी मैं यही कहना चाहूँगा स्पोर्ट्समैन को, आपको पता है कि बाहर की कंट्री में तो बहुत ज़्यादा ये चीज़ जो है कॉमन है कि हर हफ्ते में 2 बार, 1 बार, 2 बार, 3 बार तकरीबन ये अपने आप को एडजस्टमेंट करवानी पड़ती है जिस्म की। और लेकिन पाकिस्तान में तो मेरे ख्याल से कि देसी लड़कों को ये जो मैट पे लड़के हैं और जो हमारे मड रेसलिंग के लड़के हैं इनको पता ही नहीं है और इनको फिर जब चोटें लगती हैं तो फिर ये परेशान होते हैं कि जी हम माशाल्लाह फ़िट हैं, हमें चोट कैसे लग गई है, इंजरी कैसे हो गई है, ये इसी वजह से होती है। तो मैं ये पाकिस्तान की रेसलिंग को ये मैं बताना चाहूँगा कि आप हफ़्ते में कम से कम 1 मरतबा जो है अपनी बॉडी का एडजस्टमेंट करवाएँ अच्छे तरीके के साथ, तो इंशाल्लाह आप इंजरी से जो है वो महफूज रहेंगे और जो चोटें वगैरह आपको लगती हैं वो नहीं लगेंगी इंशाल्लाह। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये करवाने के बाद चोटों से जो है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल महफूज हूँ। और जब मैं इधर नहीं आता, अपने बॉडी के एडजस्टमेंट नहीं करवाता, तो फिर कोई ना कोई जो है इंजरीज़ वगैरह होती रहती हैं। ठीक है राशिद साहब, आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मुलाकात। ठीक है।